अब देखो ये एक और फोन है ना, क्या चेक करेंगे सबसे पहले? पहली स्टेप क्या है? पोर्ट चेक करो। फिर अब एमटीके में याद रखना, पोर्ट बनने के लिए बैटरी भी चार्ज होनी चाहिए। आवाज तो आई नहीं कुछ, है ना, और यहाँ पोर्ट में भी कुछ नहीं आया। विदाउट बैटरी भी कनेक्ट करके देख लेते हैं, कुछ नहीं आया, है ना। बैटरी के वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं। कितना था? 3.9। मतलब बैटरी पूरी चार्ज है, पोर्ट नहीं बन रही है। मतलब पहली स्टेप में कुछ समझ में आया क्या अपनों को? नहीं आया ना। नेक्स्ट स्टेप बताओ क्या करूं? डीसी की बूटिंग देखूं? तो देखो क्या आ रहा है, लो बूट आ रहा है। मैं पावर बटन प्रेस कर रहा हूँ, समझ रहे हो? देखो अब करूँ वापिस पावर की प्रेस, फिर से करता हूँ। क्या आ रहा है? लो बूट आ रहा है ना। तो अब क्या चेक करेंगे? पूरे फोन की, मतलब सेकेंड स्टेप में भी अपनों को कुछ पता नहीं चला है। तो अब अपन करेंगे कूल टेस्टिंग। हाँ पहले तो आई टेस्ट कर लेंगे, कहीं से कुछ टूटा उटा या वैसा तो कुछ नहीं है। तो देखो यहाँ पे छेड़ा हुआ है, पीएमआई है ना, बीक्यू। नहीं टूटा नहीं है। तो बोर्ड बिल्कुल फ्रेश है ना, बस उतना ही पतरा निकाला हुआ है, बाकी कुछ छेड़ा हुआ। तो अपन अपनी तीसरे नंबर की जो स्टेप है उसको फॉलो करेंगे, है ना। सबसे पहले अपनों को पावर पास क्या देखना है? वीपीएच, है ना। यार पर बैटरी कनेक्टर में किया। हाँ पहले बैटरी कनेक्टर पर ही देख लो, वीबैट शॉर्ट तो नहीं आ रहा। अब अपन ने बूटिंग देख ही लिया तो वीबैट शॉर्ट है ही नहीं, है ना, तो उसको फिर चेक करने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं वीपीएच चेक कर रहा हूँ। यहाँ पे चेक कर रहा हूँ, आ रही है वैल्यू। तो दूसरा पैर चेक करने की जरूरत है क्या? क्योंकि पैलर में होगा ना वो 4 टाइम 0। ओके है ना, 4 टाइम 0। अपना को शॉर्टिंग वाले को पकड़ना है। किसको पकड़ना है? ओके। अब देखो जितनी बाहर कॉइल दिख रही है पहले उसको चेक कर लेता हूँ, मिल जाता है तो ठीक है, वरना पतरा निकालना ही पड़ेगा। समझ रहे हो? ये ओके है या शॉर्ट है? क्यों ओके है? लो वैल्यू आती है ना बक्की लाइन में। ओके ये भी ओके। देखो अब बाहर तो जितनी चीजें दिख रही है अपन ने ऑलमोस्ट चेक कर लिया है। अब उसको कंफर्म नहीं करेंगे अपन, पतरा निकालना ही पड़ेगा अपना, समझ रहे हो? वरना रिजल्ट नहीं निकलेगा ना। ठीक है चलो सील्ड निकाल लिया, आप पूरी तरफ चेक करेंगे ना फटाफट। एक चीज बतानी बाकी है तुमको। निकालने के बाद वापस चेक करना। नहीं नहीं,
मिली के शॉर्टिंग क्या आ रहा है? शॉर्ट आ रहा है ना, ढूंढते हैं और को। शॉर्ट तो मिल गया, फिर भी देखते हैं और कहीं आ रहा है। देखो ये शॉर्ट मिल रहा है ना, इस साइड भी 4 टाइम 0 आ रहा है, इस साइड 0 1 है या 4 है, रुक जाओ, है ना 4 टाइम 0। अब याद रखना, अब अपन बिटमैप में देखते हैं, है ना, कि लाइन कहाँ कहाँ जा रही है, या फिर बिटमैप में इसको ग्राउंड तो नहीं दिया है, ग्राउंड होगा तो ग्रे होगा ना, समझ रहे हो? देख लेते हैं। अभी तो पावर पास ही चेक हुआ है अपना, ये स्टेप पूरी कंप्लीट नहीं हुई है। 9 है, कौन सा था ये बीच वाला था, ये वाला था। ओहो, तो ये देखो लाइन जा रही है हेडफोन जैक में, किसमें जा रही है? और मैंने आपको बोला था अगर हेडफोन जैक के आसपास कहीं पर भी लाइन गई तो उसको शॉर्ट मानना नहीं, बताया था ना मैंने आपको, क्योंकि वो कंपनी से ही वहां पे ग्राउंड बताया था क्या नहीं? तो उसको अपन क्या करेंगे, छोड़ देंगे ओके मान, बाकी जो चीजें बची है वहां पे टेस्टिंग करेंगे, है ना। पावर पास बहुत सारी चीजें अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, उसके बाद फिर एमएमसी के पास, फिर सीपीओ के पास, समझ रहे हो ना। बाकी तो सारी चेक ही हो गई, एमएमसी के पास चेक कर दे। ठीक है, अभी यहाँ पे शॉर्टिंग देखेंगे। हाँ ओके, तो समथिंग यहाँ पर भी सब क्या मिल रहा है। उसके बाद पप्पा जी के पास और रैम के पास चेक कर लेंगे। मिला शॉर्ट, क्या है अब देखना पड़ेगा ये लाइन कहाँ कहाँ जा रही है। अब कंपनी से ग्राउंड दिया है या नहीं दिया है वो भी अपनों को समझ में आ जाएगा। अगर हेडफोन जैक में जाएंगी तो समझ रहे हो। हेडफोन लगा रही है तो वो भी निकल जाता है। हाँ? सिम तो ये वाली लाइन थी ना, सीपीयू हाँ और पावर, है ना, और वो एक कैपेसिटर है, कौन सा कैपेसिटर बीच में जाएगी? वही है। निकाल के अब इस ये तीनों में से कोई भी एक चीज शॉर्ट हो सकती है, एक तो पावर, एक तो सीपीयू और एक ये है कैपेसिटर, है ना। और 9M में बहुत कॉमन प्रॉब्लम है ये यूएसबी डीएमडीपी की लाइन होती है, जो इधर उधर के चार्जर से लोग लगाते हैं ना, तो ये लाइन शॉर्ट हो जाती है ना। अभी ये जो लाइन है ये सीपीयू से ही शॉर्ट है, मुझे पता है, समझ रहे हो, मैंने बहुत बार किया है ये, है ना। अब डीएमडीपी की लाइन जा रही है सीपीयू में, मैं जैसी वोल्टेज दूंगा ना तो सीपीयू से रोजिन हटेंगी। किससे हटेंगी? तीनों में से जो चीज शॉर्ट होंगी रोजिन तो उससे हटेंगी, है ना। मुझे पता है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, है ना, कि रोजिन किससे हटेंगी? सीपीयू से। अब इस फोन को ऑन करना है तो क्या करना पड़ेगा? सीपीयू चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि शॉर्ट किससे है, लेकिन विदाउट सीपीयू चेंज किए भी ये फोन ऑन हो जाएगा। फोन तो ऑन हो जाएगा, लेकिन इसमें दिक्कत है कि ये आएंगी कि ये फोन स्लो चार्ज होगा, क्योंकि ये जो डीएमडीपी की लाइन शॉर्ट है, समझ रहे हो। तो उसको क्या करेंगे, यूवी इंक डाल के रख देंगे सीपीयू, तो वो लाइन बंद हो जाएंगी, फिर शॉर्ट नहीं कर रही होंगी, लेकिन फोन तो ऑन हो जाएगा। इशू क्या आएगा कि फोन थोड़ा स्लो चार्ज होगा। फिर मैं चार्जिंग में आपको इसमें बताऊंगा कैसे फास्ट चार्जिंग करना है, समझ रहे हो। मतलब कौन सी लाइन को आप शॉर्ट कर दे तो ये फास्ट चार्जिंग हो सकता है, समझ रहे हो। तो अपन क्या करते हैं, पहले इस जगह पे रोजिन का धुआं लगाते हैं और वोल्टेज इंजेक्ट करेंगे, इसके पास भी और पावर के पास भी। देखते हैं किससे हट रहा है ना। तो फैन
एसी जितनी भी चीजें हैं रोजिन लगाने के लिए सब ऑफ कर देना, वरना रोजिन का धुआं नहीं बैठे। नहीं बैठे। अब देखो जो अपनी लाइन शॉर्ट आ रही है ना, ये तो अपन ने बिटमैप में देखा। अब इसका एग्जैक्ट नाम देख सकते हैं ना अपन, तो अपनों को क्या ओपन करना पड़ेगा, उसी में तो पता चलेगा। कैपेसिटर का नंबर, उस नंबर से अपन उसको सर्च करेंगे तो उसकी हिस्ट्री अपनों को पता। क्या बोले? ये वाला है ना, C132 C1325, C1325। VUS VUSB PMU मतलब वो USB वाली लाइन है, समझ रहे हो। ये लाइन ग्राउंड आ रही है, क्या आ रही है। अब अपन देखेंगे कहाँ कहाँ जा रही, तो इसमें भी बताएंगा। ये साइड ये आईसी है, कौन सी आईसी है, तो ऊपर नंबर दिखेगा ना अपनों को, MT 6761। स्कीमेटिक के हिसाब से U901 नंबर है। क्या नंबर है, अपन यहाँ पे सर्च कर सकते हैं ना, U901 क्या है। पप्पा जी होंगे, वही था क्या नंबर, U901F है ना। तो ये है, दिख रहा है आपको, सीपीयू में जा रही है। और आगे कहाँ जा रही है, तो अपन क्लिक कर सकते हैं ना उस लाइन पे। ये है। अब इसमें मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो ये आगे बताएंगा आपको कहाँ जा रही है। मैंने आपको बोला था कुछ स्कीमेटिक में क्लिक करने से लाइन आगे चले जाती है, कुछ स्कीमेटिक में ये नाम कॉपी करके सर्च करना पड़ता, पर बोर्नियो में क्लिक मारेंगे तो वो ऑटोमेटिक वहां पे पेस्ट हो जाएगा। देखो हो गया। अब यहाँ पे दो जगह आ गई, ये एक इधर जा रही है, कौन सी आईसी है ये, पावर है, ये CRV है ना, U201B। अब देखते हैं U201 क्या है, तो जैसे ही आप देखेंगे तो वो पावर में ही थी, तो पावर में ही आएंगे। दिख रहा है आपको, मतलब वही 3 जगह जा रही है। समझ में आ गया ना आपको। ऐसा स्कीमेटिक ऐसे स्टेप बाय स्टेप यूज करेंगे तो इजी लगता है, समझ रहे हो। ठीक है, दो फिर वोल्टेज। अब वोल्टेज कितने देंगे वो भी तो डिपेंड करता है ना, 2 वोल्ट और 5 एम्पियर। और मैंने आपको पहले ही बोला था अगर सीपीयू में लाइन होंगी तो 5 एम्पियर से कुछ नहीं होगा सीपीयू को। तो अगर नहीं हुआ तो अपन एम्पियर को बढ़ा दें, पहले तो उतने ही देंगे, अगर नहीं हुआ तो अपन एम्पियर बढ़ा देंगे। तो मैं दे रहा हूं 2 वोल्ट और 5 एम्पियर। ये हो गया 2 वोल्ट 5 एम्पियर है ना। ओके, ये दिया मैंने आउटपुट। ओके, देखते हैं फिर। आगे ब्लेड लगा लेने का है ना। अब देखो कैपेसिटर तो शॉर्ट है, अब मेन वाला पॉइंट कौन सा है उसका कैसे पता चलेगा, तो बिट मैप तो खोला ही था ना अपन ने, ऊपर वाला है, मतलब अपनों को ये ब्लेड कहाँ रखना है, रखो फिर। हुआ, हो रहा है सीपीयू में। अब ज्यादा जोर से लाऊं उसको, एम्पियर की ताकत बढ़ानी पड़ेगी। साथ ही रखते हैं अपन है ना, वोल्ट 2। ठीक है, अब देखो पप्पा जी कैसे डांस करेंगे। करे नहीं कर रहे, क्लियर हो गया कर रहे हो, तुमको दिख नहीं रहे। 10 एम्पियर लगा, 10 12 लगा। यहाँ दिख रहा है क्या, लगा दे। ठीक है। तो चलो अपन वापस देख लेते, हो सकता है ज्यादा एम्पेयर देने की वजह से मॉसफेट तो नहीं उड़ गया, शॉर्टिंग तो नहीं निकल गई। आईडी पासवर्ड
शॉर्टिंग निकल गई। निकल गई। देखो ना, देखते हैं फोन चालू हुआ क्या। मॉसफेट उड़ गया होगा डायरेक्ट ओवर एम्पियर की वजह से। सुनो सुनो, अभी पहले कैसे करते थे, इसका प्रॉपर सोल्यूशन क्या था, ये सीपीयू निकालते थे, है ना, यहाँ से जो पिन से आ रहा है, सीपीयू निकालने के बाद यूवी इंक लगाते थे, सीपीयू वापस रिवॉल्व कर देते थे, तो वो बॉल नीचे टच नहीं होता था, तो फोन ऑन हो जाता था। उसके बाद इसको फास्ट चार्जिंग कैसे कराते थे, तो उसके लिए आपको 2-3 दिन वेट करना पड़ेगा, चार्जिंग सेक्शन में आपको पता चले क्यों हो जाता है वो समझो। सुनो, ये जो लाइन जा रही है ये पावर को शॉर्ट कर रही है ना, इसकी वजह से फोन क्या है, ओके बूट नहीं आ पा रहा है, लो बूट आ रहा है, चालू नहीं हो पा रहा है। अब चाहे वहां से बंद कर दो चाहे यहाँ से बंद कर दो, क्योंकि शॉर्टिंग तो इसमें हो रही है ना। अब इन्होंने यह आईसी निकाल के इसमें बंद कर दिया तो अब वो पावर को शॉर्ट नहीं कर रही है, तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। समझ में आ रहा है? अगर ये और 2-3 जगह जाती तो सीपीयू से बंद करना पड़ता। समझ में आ रहा है? ये पावर में एक ही वोल्ट पे जा रहा है, इसके लिए वो पावर को शॉर्ट कर रहा है, इसके लिए फोन लो बूट आ रहा था, क्योंकि पावर पूरी तरीके से ऑन और सीपीयू ही ऑन नहीं हो रहा था पूरी तरीके से, तो क्या आ रहा था, लो बूट। समझ में आ रहा है? देखते ना पूरा चालू हो। लेकिन अब तो सोल्यूशन मिल गया ना, 8 एम्पियर दे दो, यूएसबी भी चालू,